अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, ये आज खुशक खांसी के लिए मैंने कावा बनाया है। आप इसको बताने के लिए आपके ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं। 1.5 गिलास पानी डालना है। 1 गिलास पानी डाल के इसमें आपने 1 चम्मच पुदीने की पत्तियां, 2 पीस छोटे दालचीनी के, 1 कड़ी पत्ता, 3 छोटी इलायची है, 1 फूल बादिख्ताई का, 4 लौंग, 1 दरमियाने साइज का अदरक का टुकड़ा काट के डाल दें इसमें। इसको 10 मिनट के लिए आपने पकने के लिए रख देना है। 10 मिनट पकने के बाद आप देखें आपका आधा पानी खुश्क हो चुका है। अब आपने इसमें इसको पका के देखें, मीठे में आपने इसे एक छोटा सा पीस गुड़ का डाल देना है। गुड़ के पकने मिक्स होने तक आपने इसको पकाना है। गुड़ मिक्स होने के बाद देखिए हमारा कावा तैयार हो चुका है। अब आपने इसको कप में निकाल लेना। कप में निकालने के बाद आप इसमें कोई सा भी खुशक खांसी वाला 2 चम्मच सिरप मिला दें। सिरप मिलाने के बाद आप इस मरीज को इसको दें। 1 कप सुबह, 1 कप शाम। इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदेमंद होगा। आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें।